हाँ तो हमार बिहारी बाबू कैसन हो। हम आ रहे हैं बिहार के एक शहर जहानाबाद में। जी हाँ दोस्तों, जहानाबाद के शहर में हम आ रहे हैं और वहां पे होगा सिनेमैटिक का वर्कशॉप। तो हमार बिहार बाबू हमारा इंतजार करेंगे जहानाबाद में, वो भी तारीख 27 जनवरी को। 27 जनवरी को हम आएंगे जहानाबाद बिहार के इस शहर में और वहां पे सीखेंगे हम सिनेमैटिक और गिम्बल के टिप्स एंड ट्रिक्स। तो अभी का वेडिंग में, अभी का शादी में जो नया नया सिनेमैटिक का तौर तरीका है वो आपको अगर सीखना है तो ये डेट को आप सेव कर लीजिए और ये कांटेक्ट नंबर पे विकास बाबू करेंगे वहां विकास। तो विकास बाबू का संपर्क कीजिए और विकास बाबू आपका सीट बुक करेंगे। तो तुरंत के तुरंत अभी का अभी सीट बुक करवाइए। हम मिलेंगे आपको जहानाबाद शहर में गौतम वरिया।